Who's your coming? Just put your presence there. Those who are coming, just put your presence there. Hope everyone is put present. Fine. Let's start with today's lecture. Any doubts? First, I want to ask just any doubts in any of your previous, whatever the PPT you've gone through, whatever the video you've gone through. Everyone is going, I hopefully, right, on my YouTube channel. So, any doubt so far? Any doubt on any of the concepts? No one has any doubt? Sir, can you explain the mixed economy once again, Varsha? Okay, mixed economy is a system wherein capitalism and socialism both exist simultaneously. Now, what do you mean by capitalism? Capitalism is a system where what I can say, the private players decide what to produce, how to produce, and for whom to produce. And socialism is a system where government decides what to produce, how to produce, and for whom to produce. So if you look at America, America is a pure capitalism country, right? But the government has a very low decision-making power. But if you look, what I can say, China and Russia, they're socialist nations, right? Where the government only decides what to produce and how to produce, right? If you look at our economy, like Indian economy, it's mixed economy. Why? Because there are some private players also decide about the production and there are some, what we can say, the government decisions also there. So there are public sector also there. In India, if you look, there are many public sectors as well as private sector. Both coexist with each other, right? And this is what the mixed economy is. Hitvi, opportunity cost, we are going to come across in a detailed manner, in a detailed concepts manner. But definitely, let me tell you this in a brief right now, right? Because this concept is going to come, right? At a point of time, I'm going to go in very detail in opportunity cost. But let me tell you this. It is a cost of opportunity that you forgot, or it's a cost of opportunity that you have sacrificed, right? So it is the next best alternative forgone. This is what the opportunity cost is all about. Hope both of you understand, Varsha and Hetri. Okay, let's go for the today's lecture. You can ask, you can speak to me also. This at a time of asking you to raise a hand first.
And after raising the hand, you have to unmute yourself, right? Even definitely after my permission, right? So this is the way that you can do, right? The next time if you want to ask, it's not like that always a chat box that you would write, but yes, definitely you can do that over here also. So let's start with today's lecture. Because the concepts are a little bit in detail, so I'm not going to waste any much of your time, right? Let's start with a good quote, today's quote. Life is a tragedy when seen in close-up, but a comedy in long shot. Charlie Chaplin. You know who's Charlie Chaplin. He was one of the greatest comedians of all time. And he says, ke life tragedy dikhegi aapko, jab aap close-up mein dekho. Kafi kuch cheez hoti hai life mein, when you see that it's not going right, it's not going perfectly, something is going haywire, right? So aapko tragedy lagti hai ki kya ho gaya mere saath. But kafi saal ke baad agar aap dekhte ho usko, to aapko hansi aati hai ki aise bhi din the hamare, right? So it is always remember like that. The life is a tragedy when seen close up. So right now, abhi coronavirus is a tragedy and everyone is at home and kya ho raha hai, don't know. But when you become old, when you become grow up, and you'll see how the life was, you'll find it everything is a comedy and you'll laugh at it. So don't take anything seriously, what the quote means, right? Everything will take care of itself. So don't take much of the thing serious in life, right? Wonderful quote by Charlie Chaplin. Let's start with the today's lecture with this good quote. Today's our topic is a production possibility curve, right? Or what we can say is a PPC. So you understood what the economy is, how the economy behaves, what are the central problem of economy, what are the economic problems of economy, what are the causes of economic problems. All this you understand. So after understanding this, the next concept come to our mind that how the economy sustain itself. So in order to understand the sustainability of the economy, the one thing we have to understand what an economy can produce, right? And that's why the concept says about production possibility. Now, possibility means what? That how much, right? Samay Peshwani is coming and going. Don't know what happened with this guy. So possibility is important. So how much a person can produce in an economy, that's what a production possibility curve is all about, right? So let's understand that. Production possibility set. Right. The very first thing I am going to talk about a set. The one what is a set? It refers to the different possible combination of two goods that can be produced from a given amount of resources and given level of technology. Right. Now this is a definition of what I can say production possibility set. Now we talk about the production possibility, that how much possibly it can happen, right? So it refers to different possible combinations. So it is not a one combination. There are multiple combination, right? So, but remember, there are only two goods in an economy. Right now, when we understand what an economy can produce, we need to understand the production in the economy with the help of only two goods, right? And we don't consider more than two goods right now for a while, right? So try to understand a simple economy. Try to understand the economy that you are lost in an island and let's say you want to produce something, right? So you have only two goods to produce. You have only two options. And we're going to understand this theory. Always have an assumptions. So any theory in economics, when you go forward in the future, also it's assumptions. In here, the assumption is made that economy is very simple and they produce only two goods. There are not much goods produced in the economy, right? So if you get an option of producing two goods, right? What is the possibility of production would be? कि आप कितना production कर पाओगे वो economy में, right? तो हम पहले जानते हैं कि production possibility set क्या होता है उसके बेसिस पे से जानते हैं कि टू गुड्स के बेसिस पे से. सो इट रिफर्स टू अ डिफरेंट पॉसिबल कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स दैट कैन बी प्रोड्यूस जितना रिसोर्सेज है फ्रॉम अ गिवन अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज एंड गिवन अमाउंट ऑफ टेक्नोलॉजी. इट ऑल्सो मीन्स दैट द टेक्नोलॉजी राइट एंड द रिसोर्सेज आर नॉट गोइंग टू चेंज. दे आर गोइंग टू एज इट बी एज इट इज राइट. दे आर नॉट गोइंग टू चेंज. सो रिसोर्सेज जो है वही रहेंगे एंड टेक्नोलॉजी जो है वही रहेगी राइट. होप यू अंडरस्टैंड दिस वे. You'll understand better. So this is from this we can derive the curve, right? Or we can say production possibility curve or production possibility frontier. Frontier means border, right? So PPC, production possibility curve, or frontier, that is PPF, right, shows the various alternative combination of goods and services that an economy can produce when the resources are fully and efficiently employed.
Now, this definition तो आपको समझ में नहीं आई होगी बराबर से, क्योंकि ये definition काफी कुछ चीज बोल जाती है आपको, right? The reason is when you're going to break the definition into different parts, then and then only you understand कि ये production possibility curve या production possibility frontier क्या कहना चाहता है हमको. So ये क्या कहना चाहता है, आप मैं आपको एकदम ब्रीफ में पहले समझाता हूँ, बाद में हम डिटेल में जाएंगे हर एक पार्ट्स को, राइट? सो पीपीसी और पीपीएफ, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व और प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर, क्या दिखाता है? तो वो दिखाता है वेरियस अल्टरनेटिव कॉम्बिनेशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. और क्योंकि मैंने बताया टू गुड्स, राइट, मैंने यहाँ पे बताया आपको टू गुड्स, सो जो कॉम्बिनेशन भी होगा वो टू गुड्स का होगा, राइट, नॉट मोर देन टू गुड्स. सो इट्स अ वेरियस पॉसिबल कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स, राइट, एंड सर्विसेज that an economy can produce, जो economy produce कर सकता है, और कब कर पाएगा, when resources are fully and efficiently employed, जब resources को fully और efficiently employed किया जाएगा. अभी हम यहाँ पे possibility जाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर हम economy में है, suppose एक छोटी सी island economy भी क्यों ना हो, तो उसमें कितनी possibility है कि goods हम produce कर पाएंगे. और यहाँ पे assumption ये किया गया है कि economy बहुत simple है, हमारे पास रिसोर्सेस गिवन है, टेक्नोलॉजी भी गिवन है, यहाँ पे लिखा ही है विद अ गिवन अमाउंट ऑफ रिसोर्सेस एंड गिवन लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी, राइट? तो आपकी पॉसिबिलिटी क्या रही, प्रोडक्शन कैसे कर पाओगे, कितना कर पाओगे, राइट, ये जानना जरूरी है, समझते थोड़ा बेटर से. पीपीसी शोज ऑप्टेनेबल ऑप्शन, पीपीसी ये दिखाता है कि क्या आप ऑप्टेन कर सकते हो, यानी ये इकोनॉमी के अंदर आप लेट्स से प्लांट ग्रो कर सकते हो, बर्ड से कुछ वेजिटेशन ले सकते हो, मशरूम्स है आपके पास, राइट, तो वुड आप ले सकते हो, फॉरेस्ट ग्रो कर सकते हो. तो ये ऑप्शन जो है आपको ऑप्शंस, ऑप्टेनेबल ऑप्शंस को चूज करने हैं, राइट, अगर आपके पास एक सिंपल इकोनॉमी है तो. व्हाट यू कैन डू विद द अवेलेबल रिसोर्सेस, समझते थोड़ा बेटर उसको. रिमेंबर देयर इज ऑलवेज अ मैक्सिमम लिमिट ऑफ द अमाउंट ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज व्हिच एन इकोनॉमी कैन प्रोड्यूस विद अ गिवन रिसोर्सेज एंड द स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी. खुशी, ओके, सो आप एक लिमिट तक ही, मैक्सिमम लिमिट तक ही गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस कर सकते हो. यू कैन नॉट प्रोड्यूस अनलिमिटेड गुड्स एंड सर्विसेज. फॉर एग्जांपल, इफ यू गो इन एन आइलैंड एंड लेट्स से देयर आर ऑल कोकोनट ट्रीज ऑल ओवर देयर, देन हाउ मच कोकोनट यू कैन प्रोड्यूस, द अमाउंट ऑफ कोकोनट ट्रीज है उसके हिसाब से उसके कुछ मल्टीप्लिकेटिव फिगर्स में आएगा, बट दे आर ऑल लिमिटेड. यू कैन नॉट से देयर इज अ अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ द कोकोनट यू कैन प्रोड्यूस इन एन इकोनॉमी, कैन यू? नो, यू कैन नॉट, राइट, बिकॉज योर रिसोर्सेज आर गिवन. And definitely, वो कोकोनट को निकालने का टेक्नोलॉजी भी है वो भी उतना ही है, राइट? सो वी ऑल्सो कंसिडर वन थिंग दैट द टाइम इज ऑल्सो नॉट डिफरेंट, टाइम इज ऑल्सो द सेम टाइम, राइट? द थियरी अप्लाइज इन द सेम टाइम पीरियड, इट डजंट अप्लाई इन अ डिफरेंट टाइम पीरियड. सो देयर इज ऑलवेज अ लिमिटेशन. सो लेट्स से देयर आर गुड टू गुड्स, गुड्स एक्स एंड गुड्स वाई, राइट, देयर इज ऑलवेज बी अ लिमिटेशन, देयर इज ऑलवेज बी अ बॉर्डर, राइट? यहाँ पे देख रहे हो आप बॉर्डर, आपको अच्छे से दिख रहा होगा, राइट? तो वो बॉर्डर के बाहर आप प्रोडक्शन नहीं कर सकते. सो दैट इज व्हाट वी कॉल एज अ प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी, राइट, इन अ सिंपल इकोनॉमी विद टू गुड्स. सो रिसोर्सेज कैन बी यूज टू प्रोड्यूस वेरियस ऑल्टरनेटिव गुड्स, और जो रिसोर्सेज आपके पास है उससे आप काफी ऑल्टरनेटिव गुड्स बना सकते हैं. इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, विच इज कॉल्ड प्रोडक्शन पॉसिबिलिटीज, राइट? प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी कितनी है. एंड द कर्व शोन, और द कर्व शोइंग द डिफरेंट प्रोडक्शन पॉसिबिलिटीज इज कॉल्ड प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, पीपीसी जिसको हम बोलते हैं, राइट? ये जो कर्व आपको डिफरेंट पॉसिबिलिटीज दिखाता है उसको हम प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के नाम से जानेंगे, राइट? किसी को डाउट इसमें सो फार? यू इफ यू डोंट वांट टू टाइप, इफ यू वांट टू से समथिंग जस्ट रेज योर हैंड फर्स्ट. फाइन, लेट्स मूव ऑन. So, in order to understand production possibility curve in a better proportion or in a better manner, the very first thing, what we need to understand is the assumptions of PPC, right? So, we need to understand that how this theory came into existence. Remember one thing, any theory in economics starts with an assumption, right? So, if you, assumptions means aapki purvadharana hai, aapne kya maan ke chale hai, aapne kya assume kiya hai. So, economics koi bhi theory banate hai, to wo assumption se banate hai, right? Let me tell you one more thing before understanding assumption. Let me discuss something with you. Jay Jivani, Jivnani,
They? Yes, sir. Hello. Yes. Are you there? Okay. And I want Ansh Agrawal. Ansh. Yes, sir. You be with me. I want Dey, Ansh, and I want Jainish Bhatt. Jainish. You also keep on mute. Okay. Yes, sir. Let me give the example like this. Suppose Ansh, Dey, or Jivnani, right? Tino saath mein baithe hain. कुछ झगड़ा हुआ तो इनों के बीच में समझो आप अभी आप लेट्स से दे स्लैप द अंश दे ने अंश को मारा राइट कैन यू प्रेडिक्ट हाउ द अंश विल बिहेव हां वेरी दे आप प्रेडिक्ट कर सकते हो अंश कैसे बिहेव करेगा हां फॉर अ सर्टेन डिग्री ऑफ सर्टेनिटी आके बोलोगे क्योंकि गुस्सा होगा मारेगा मुझे वापस यस सर राइट और अंश भी प्रेडिक्ट कर पाएगा कि अगर दे ने मुझे मारा तो मैं कैसे उसको मारूंगा सो डेफिनेटली यू कैन प्रेडिक्ट the other's behavior right that is what we call in economics is a two body problem now two body problem ka matlab kya hota hai two body problem means that one person can understand another person very easily or let's say there are two planets right in the celestial object then one planet right agar kaise behave karta jaise ki moon nazdik aata hai earth ke right to ye earth hai aur moon thoda nazdik aata hai to we can assume ke wo kaise behave karega it means there will be a tide aayegi right ya fir moon dur jayega distance banayega so there will be an ebb so we can understand always a two body problem but we cannot understand a three body problem in here now if I'll give the example like Ansh slept to Dey right and Dey slept to Jainish and Jainish slept again to Ansh can anyone able to know ki kaun kisse kaise react karega right इट्स वेरी डिफिकल्ट क्योंकि दे ने अंश को कितनी जोर से मारा उसके ऊपर से अंश जेनिस को कितने जोर से मारेगा इज ऑलवेज अ क्वेश्चन वी कैन नेवर नो दैट राइट देयर ऑलवेज रिमेन्स अ क्वेश्चन राइट यू कैन टर्न योर माइक म्यूट नाउ राइट सो देयर ऑलवेज रिमेन्स अ क्वेश्चन इन द थ्री बॉडी प्रॉब्लम सो व्हाई आई एम टेलिंग यू ऑल दिस इन सच अ एग्जांपल इट इज ऑल बिकॉज दैट we cannot find a three body problem in economics not in economics in any subjects even when you look at a mathematics you can if the two variables are missing suppose x and y are missing you can find with the help of simultaneous equations method right but if x y and z are missing this is a very complex sum right definitely you need three equations and multiplicative in the multiplicative manner you have to find these three variables and there may be iterations you can never know then you can never arrive to the right answer right so three body problem is very difficult to understand that is why in economics we always consider two bodies means what it means two bodies it means we keep the assumption as simple as possible so definitely any economic theory will start with an assumptions and assumptions are this let's understand this now in the production possibility what are the assumptions as such number one economy produces only two goods x and y you can consider x and y as anything right examples of good x and y are you can take guns and butter you can take wheat and sugarcane you can take cricket bats and tennis rackets or anything else right it's not required that your two goods can be a specific one you can take any two goods for a while right aur aap samajh lo ki pehla assumption hai pehli purvadhana aap karte ho ki sirf do hi goods banenge economics mein actually mujhe bhi pata hai reality mein nahi hota hai but because we need to understand our theory we need to understand these assumptions right humko assumption ko maan ke chalna hai to hi hum theory ko samajh payenge next amount of resources available in the economy are given and fixed तो यहाँ पे रिसोर्सेज हमने लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप देख लिए राइट वो रिसोर्सेज जितने हैं उतने ही रहेंगे यू आर नॉट गोइंग टू चेंज यानी अगर जितनी मात्रा है उतनी मात्रा रहेगी द क्वांटिटी द अमाउंट ऑफ द रिसोर्सेज विल बी रिमेन द सेम व्हाट आई मीन टू से नेक्स्ट रिसोर्सेज आर नॉट स्पेसिफिक नाउ व्हाट यू मीन बाय नॉट स्पेसिफिक इट मीन्स दे कैन बी शिफ्टेड फ्रॉम द प्रोडक्शन ऑफ वन गुड टू द अदर गुड जैसे मुझे पहले गन्स का प्रोडक्शन करना है तो जो रिसोर्सेज में बटर के प्रोडक्शन के लिए यूज कर रहा हूँ वो मैं गन्स के लिए भी यूज कर सकता हूँ या गन्स के प्रोडक्शन के लिए यूज कर रहा हूँ तो वे मैं बटर के लिए भी यूज कर सकता हूँ कहने का मतलब रिसोर्सेज स्पेसिफिक नहीं है जो चीज एक रिसोर्स के लिए बना आई मीन एक गुड्स के लिए बनाने के लिए जो रिसोर्स यूज होते हैं वही रिसोर्स हम दूसरे गुड्स के लिए बना सकते हैं अभी भी वापस बोल रहा हूँ ये अजम्पशन है ये रियलिटी नहीं है लाइफ में ऐसा नहीं होता है तो आपको डाउट होगा सर ये क्या बोल रहे हैं
बट डेफिनेटली लाइफ में नहीं होता ये अजम्पशन, इसीलिए हम कर रहे हैं बिकॉज वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट द थियरी इज ऑल अबाउट, हमको थियरी समझने के लिए, राइट? सो रिसोर्सेज आर नॉट एट ऑल स्पेसिफिक, ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो. पॉइंट नंबर फोर, नाउ ऑल दिस रिसोर्सेज वी विल अज्यूम दैट दे आर फुल्ली एम्प्लॉयड. हमें ये मान के चलेंगे कि कोई भी रिसोर्सेज आइडल नहीं है. आइडल का मतलब क्या? पाजल नहीं पड़ा है. दैट मीन्स जितने भी फॉर एग्जाम्पल हमारे पास 3000, वो आइलैंड के ऊपर 3000 लोग है, ह्यूमन रिसोर्स है, तो 3000 फुल्ली एम्प्लॉयड है, कहीं ना कहीं वो काम कर रहे, कोई भी खाली नहीं बैठा है. इट मीन्स ऑल्सो, इसका मतलब ये भी होता है दैट देयर इज नो वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज एंड रिसोर्सेज आर नॉट लाइंग आइडल. या तो वेस्टेज भी नहीं हो रहा है या फिर आइडल, यानी कि ऐसे फाजल भी नहीं पड़ा है. आई का मतलब आपको पता होगा, दैट इज राइट. नेक्स्ट, The state of technology in the economy is given and remains unchanged. जो technology आप देखेंगे वो given है और unchanged है, वो change नहीं होगी, right? Technology जो है वही रहेगी. We are not going to change the technology, right? Very often. And very last, these resources are efficiently employed. Now, what do you mean by efficiently employed? It means efficiency in the production means output per unit of input. जितना input आप डालते हो, right? उसका आउटपुट निकल जाता है तुरंत ही, राइट? और एफिशिएंटली निकलता है, यानी वेस्टेज हो नहीं रहा है. मैं एग्जांपल में देता हूँ, जैसे कि इकोनॉमी में लेट्स से कौन निकल रहा है, कौन ग्रो हो रहा है, और कौन ग्रो में से कॉन्फ्लिक्ट बन रहा है. तो कौन में से कॉन्फ्लिक्ट जब हम बनाते हैं तो डेफिनेटली हम कौन का ही बनाते हैं, उसके बीच के जो पार्ट है उसका बनाते नहीं है हम नॉर्मली, राइट? पर इसीलिए इसका वेस्टेज ऑफ रिसोर्स तो हो रहा है थोड़ा बहुत, तो डेफिनेटली हर एक रिसोर्स वेस्ट तो होगा ही अगर प्रोडक्शन चलेगा तो. पर यहाँ पे ऐसा माना जा रहा है कि एफिशिएंटली एम्प्लॉयड है, यानी वेस्टेज जरा भी नहीं हो रहा है, और जितना ही आप इनपुट डाल रहे हो उतना ही आपको आउटपुट मिल रहा है. रिमेंबर अगेन, दिस ऑल सिक्स आर अजम्पशंस, दे आर नॉट रियलिटी एट ऑल, जस्ट अजम्पशंस बिकॉज टू अंडरस्टैंड अ थियोरी. किसी को डाउट इसमें? एनी डाउट सो फार? रेज योर हैंड इफ यू हैव एनी डाउट्स. Fine. Then go ahead then. Now, after understanding this assumptions, after understanding the definition, right? So we have divided the definition into several parts with the help of assumptions, right? Or इसीलिए हम ये theory को अच्छे से समझ पाएंगे. And this theory is all about production possibility schedule or a production possibility curve, PPS बोलेंगे, schedule. So इसके different नाम है. Schedule का मतलब क्या? In economics, anything can be a schedule. Schedule या schedule, जो भी बोलो आप. Schedule बोलोगे, it's a American English. Schedule बोलोगे, it's a British English. So anything is a right. So production possibility schedule is what? Nothing. Schedule, कुछ भी चीज़ में schedule अगर आया तो उसका मतलब होता है क्या? क्या? Tabular formation. It is a, just a tabular formation. और कोई भी चीज़ economics में ऐसा बोले, production possibility curve. Curve का मतलब is a graphical representation. Right? So let's understand this. PP, production possibility schedule, refers to, remember this words, tabular presentation. कभी भी कोई भी चीज का schedule का definition अगर आपको पूछा जाए, तो it is always a tabular presentation, right? So production possibility schedule refers to tabular presentation of the different possible combination of two goods. We know that because our assumption says the two goods that और इसके different combination को जानते हैं कि कितने produce हो सकते हैं. That an economy can produce, जो economy produce कर सकता है. With the given resources and available technology, right? So produce कर सकता है किससे? उसके resources है, उससे और technology है. Because we know that the resources and technology are not going to change. It means they are going to remain same, right? In the same time period, right? If the time period is not going to change, definitely we are not going to change the resources at all, right? I hope you understand that way. So. Table gives a production possibility schedule, right? Now look at the table. There's a table that I have drawn in here. Right? अगर आप उसको ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा that there is a production possibility schedule मैंने draw किया है यहाँ पे. यहाँ पे tabular representation किया है. It means if suppose there are two goods, right? Let's say this is gun, right? समझ लो कि ये gun है और ये let's say ये butter है. तो अगर हम zero gun produce करेंगे तो butter 21 है, right? Right? Gun जैसे ही हम ज्यादा प्रोड्यूस करने जाएंगे बटर की मात्रा कम होती जाएगी. तो दिस इज व्हाट दे हैव शोन, राइट? सो व्हाट दे से इज इट शोज दैट विद द गिवन रिसोर्सेज एन इकोनॉमी कैन प्रोड्यूस ईदर, राइट, 0 यूनिट ऑफ एक्स एंड 21 यूनिट्स ऑफ वाई, राइट, 1 यूनिट ऑफ एक्स एंड 20 यूनिट्स ऑफ वाई,
टू यूनिट्स ऑफ एक्स एंड 18 यूनिट्स ऑफ वाई, 3 यूनिट्स ऑफ एक्स. सो जैसे ही अगर आप देख रहे हो कि यूनिट्स ऑफ एक्स बढ़ते जा रहे हैं, वाई के यूनिट्स कम होते जा रहे हैं. वाई सो? बिकॉज अवर रिसोर्सेज आर लिमिटेड. वाई सो? बिकॉज अवर टेक्नोलॉजी इज लिमिटेड. एंड वाई सो? बिकॉज वी ओनली प्रोड्यूस टू गुड्स. इवन वाई सो? बिकॉज ऑल द रिसोर्सेज आर एफिशिएंटली एम्प्लॉयड. राइट? तो ये सब रीजंस की वजह से ही कि एक गुड्स अगर आप ज्यादा बनाने की कोशिश करोगे ही तो दूसरा गुड्स आपको कम बनाना ही पड़ेगा. राइट? दैट मीन्स अगर आप देखोगे ये टेबल को जरा ध्यान से, तो गुड एक्स की बढ़ोतरी एक एक से हो रही है. राइट? वो एक एक से बढ़ रहा है. पर देखो गुड वाई देखो कितने से कम हो रहा है. पहले इससे एक से कम हुआ, बाद में कितने से कम हुआ, दो से, बाद में कितने से कम हुआ, तीन से, बाद में कितने से कम हुआ, चार से, बाद में कितने से कम हुआ, पांच से. सो उसके घटने की स्पीड जो है वो कुछ ज्यादा है. राइट? तो दिस इज अ वेरी यूनिक फीचर ऑफ पीपीएससी. राइट? यानी वो ये कहना चाहता है कि अगर आप किसी एक गुड्स का प्रोडक्शन बढ़ाते हो, राइट, तो दूसरे गुड्स का प्रोडक्शन कम होता है. कम तो होता ही है, पर उसका दर जो होता है, उसका रेट, द रेट ऑफ डिक्रीजिंग द गुड वाई इज ऑल्सो डिक्रीज. नाउ दिस इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट फीचर. तो ये क्यों होता है ये हमको समझना पड़ेगा. वाई इट इज हैपनिंग इन सच अ मैनर, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस. सो इन द कमिंग topic we are going to understand that also, but let's understand the schedule first and how the curve will be derived from this schedule. Schedule se curve kaise derive hota hai yehi bhi hum samjhenge next slide mein. Right? Let's understand this. Ye hai hamara schedule jo maine previous paper draw kiya tha, wo exactly same hai. Right? Thoda format change hai usme aur kuch nahi. Now understand this schedule, this curve out of the schedule. जो ये schedule है, जो table है मेरा, उसमें से मैंने curve को derive किया है. Right? अगर आप देखोगे तो ध्यान से, तो ये curve क्या बताता है? ये curve बताता है, ये हर एक point बताता है. Production possibility का ये point है. तो पहला P point है. P point में क्या दिखाया है? Zero of good x and 21 of good y. तो यहाँ पे good x zero है और good y 21 है. तो ये point P का है. Right? Point सेकेंड पॉइंट आपको बताया पॉइंट ए, जहां पे गुड एक्स वन है और गुड वाई 20 है. तो गुड वन एक्स और गुड वाई 20, तो 20 यहां पे कहीं पे आता है. सो डेफिनेटली इट इज दिस पॉइंट. सो सिमिलरली आई हैव ड्रॉन ऑल द पॉइंट्स राइट ऑन दिस पैनल, ऑन दिस प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी. व्हाट आई मीन टू से, क्लियर? तो ये पॉइंट्स आपको दिख सकते हैं अभी आराम से. तो आपके पास पी ए बी सी डी ई और पी डैश, ये सब आपके पास पॉइंट है. राइट? Now, ये क्या कहना चाहते हैं? ये समझाना चाहते हैं कि अगर आप गुड्स वाई का राइट बलिदान दोगे, सी अगर आप देखोगे तो गुड वाई का बलिदान हो रहा है यहाँ पे, यानी गुड्स वाई डिक्रीज हो रहा है. राइट? कहने का मतलब अगर आपको गुड्स एक्स को प्रोडक्शन करना पड़, ये इंक्रीज हो रहा है, यानी अगर आप गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो एक्स को ज्यादा से ज्यादा, तो गुड वाई को कहीं ना कहीं कम से कम आपको उसको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा. जितना सेक्रीफाइस आप करते जाओगे तभी आप गुड एक्स की बढ़ोतरी कर पाओगे, अदरवाइज गुड एक्स की बढ़ोतरी नहीं हो पाई. और इसी वजह से हमको एक चीज नजर में आती है. हम पॉइंट सी और पॉइंट डी को ज्यादा से देखेंगे. अगर आप सी पॉइंट को देखोगे, गौर फरमाओगे, तो वहां पे गुड एक्स का प्रोडक्शन 3 हो रहा है. राइट? और गुड वाई का प्रोडक्शन 15 हो रहा है. राइट? पॉइंट सी पे बराबर है. पर हम जैसे ही पॉइंट डी पे आते हैं तो उसमें हम गुड एक्स और एक बना रहे हैं. राइट? तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? हमको कुछ एक्स का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, बलिदान दिया है हमने. राइट? यानी कहने का मतलब एक एक्स बनाने के लिए हमने 3 वाई का बलिदान दिया है. नाउ दिस इज व्हाट वी कॉल्ड एज स्लोप ऑफ पीपीसी. यही है स्लोप फॉर्मूला. स्लोप फॉर्मूला यानी क्या आप बोलते हैं कि आप एक एक्स के लिए, एक एक्स को बढ़ाने के लिए कितना वाई का बलिदान दोगे. राइट? तो इट इज नथिंग बट अ चेंज इन वाई अपॉन चेंज इन एक्स. राइट? वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड दिस फर्दर. दिस स्लोप फॉर्मूला यू हैव लर्नड इन 6th स्टैंडर्ड. राइट? व्हेनेवर एनी ग्राफ, व्हेन यू आर गोइंग टू ड्रॉ एंड यू वांट टू अंडरस्टैंड द स्लोप ऑफ दैट ग्राफ, देयर इज अ फॉर्मूला. रिमेंबर, चेंज इन वाई अपॉन चेंज इन एक्स. या फिर यीशु क्रिस्ट की तरह याद रखो, वाई यानी ऐसे क्रॉस करते हैं ना, चेंज इन वाई अपॉन चेंज इन एक्स. राइट? सो डेफिनेटली रिमेंबर दिस. राइट? एंड दिस इज द स्लोप फॉर्मूला. दिस विल टेल अस दैट वाई दैट इज अ
rate of transformation from y to x in such an increased manner, right? अगर आप देखोगे ये curve को भी ध्यान से गौर फरमाओगे तो एक curve थोड़ा bulging है, right? ये linear नहीं है, ये curve linear नहीं है. कोई भी graph linear होना यानी क्या होता है, इसे straight line हो जाता है, right? इसको linear बोलते हैं. ये graph अगर आप देखोगे तो ये बल्ज है, राइट? हम समझेंगे ये बल्ज भी कैसे क्यों है इतना, राइट? वो बाहर से क्यों है इतना, इन अदर वर्ड्स समझते उसको थोड़ा बेटर वे में. अगर ये ग्राफ भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो कोई भी पॉइंट अगर हम अंदर से देखे तो लेट्स से हम मान ले के पॉइंट एफ है, राइट? तो अगर ऐसा कोई भी पॉइंट अंदर होगा तो हम इसको क्या बोलेंगे, पॉइंट को ये हम बोलेंगे इनएफिशियंट यूटिलाइजेशन. व्हाई इनएफिशियंट? Because all the resources are not fully utilized in here. हम grow तो कर रहे, production तो कर रहे, पर ये F point ऐसा है जहाँ पे full grow नहीं हो रहा है, right? यानी हम खुद production कम grow कर रहे possibility से. हमारी possibility तो ये जो border दिख रही है ना आपको, ये हमारी full possibility है, right? ये जो border आपको दिख रही है वो हमारी full possibility है. हम कुछ possibility से कुछ कम grow कर रहे हैं अभी, उसका मतलब ये होता है, right? अगर आप जो point देख रहे हो, राइट, जो पॉइंट बॉर्डर पे है, राइट, ये ए है, बी है, सी है, ये सब अटेनेबल आउटपुट है, राइट? ये क्या है? अटेनेबल आउटपुट. अभी अटेनेबल आउटपुट का मतलब क्या कि इतना आप हासिल कर सकते हो. दिस इज योर पॉसिबिलिटी, दिस इज योर मैक्सिमम पॉसिबिलिटी, इन अदर वर्ड्स, राइट? ये आपकी मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि इतना आप ऑलवेज अटेन कर सकते हो. और एक पॉइंट इन्होंने बाहर भी दिया है, पॉइंट जी, राइट? वो है अनअटेनेबल आउटपुट, यानी इसको आप हासिल नहीं कर पाओगे क्योंकि इसमें रिसोर्सेज ज्यादा चाहिए, राइट? और इसका मतलब ये भी होता है कि आपके औकात के बाहर है, राइट? आपकी औकात कितनी है? ये बॉर्डर जितनी आपकी औकात है, राइट? और ये प्रोडक्शन कितना है, कितना एक्सप्रेस कर रहा है? ये आपको कुछ ज्यादा एक्सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, राइट? जी, जिसमें रिसोर्सेज ज्यादा चाहिए. समझ में आ रहा है? सो दिस इज अनअटेनेबल आउटपुट और अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन ऑफ आउटपुट्स, राइट? सो होप यू अंडरस्टैंड. एनी डाउट्स इन हियर सो फार? Okay. Yes, Karishma. So, can you again explain the panel A graph? Panel A. Panel A says that how much a good Y need to be sacrificed for good X, and how this graph has been derived with that. Right. That's what the panel A is telling us. Panel A expresses very clearly. वो आपको एकदम clear cut समझा रहा है आपको कि देखो ये यहाँ पे मैंने ये शेड्यूल जो ड्रॉ किया है, राइट? मैंने आपको ये भी समझाया है शेड्यूल में कि गुड वाई अगर आप हर एक मोमेंट पे आप देखते जाओगे तो गुड वाई डिक्रीज हो रहा है, राइट? और गुड वाई का डिक्रीज अगर आप देखो, इसमें वन डिक्रीज हो रहा है, इसमें टू डिक्रीज हो रहा है, इसमें तीन डिक्रीज हो रहा है, इसमें चार, 15 से 11 तक आने के लिए 4 डिक्रीज हो गया, राइट? वैसे. और ये गुड एक्स एक एक से बढ़ रहा है, राइट? सो पैनल ए डिराइव आपको ये करता है कि आपको एक गुड एक्स बनाने के लिए कितना गुड वाई का बलिदान देना पड़ेगा. और ये करने से ही आपका पहला तो आपका ग्राफ आता है, राइट? और ये ग्राफ मैंने जैसे समझाया आपको कि थोड़ा बल्जिंग है, राइट? वो एकदम लीनियर नहीं है, लीनियर यानी स्ट्रेट लाइन नहीं है, वो थोड़ा बाहर से उभर के आ रहा है वो ग्राफ. पहले तो ये समझो. पॉइंट नंबर टू, हमको ये भी समझना है कि हर एक लेवल पे, जैसे कि मैंने सी पॉइंट और डी पॉइंट को समझाया, राइट? और ये समझा रहा है कि हर एक पॉइंट पे देयर इज अ ट्रांसफॉर्मेशन हैपनिंग. हम कर क्या रहे हैं बेसिकली? हम कर ये रहे हैं कि वाई गुड्स का बलिदान देके, यानी वाई गुड्स हम कम करें, राइट? तो ही हम एक्स गुड बढ़ा सकते हैं, राइट? जो ये यहाँ पे अभी आप देख सकते हो, राइट? शेड्यूल में भी कि वाई गुड्स हम कम कर रहे हैं तभी एक्स गुड्स बढ़ रहा है, राइट? तो ये बलिदान करने का ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हो रहा है, राइट? वो आपको समझाने की भी कोशिश कर रहा है. वो हम आगे जाके समझेंगे कि ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है. ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब ये होता है कि ये स्लोप है, ये जो कर्व है ना, उसका ये ढलाव भी है कि ये ढलाव को हम एक्सप्रेस करें. और ये एक्सप्रेस मैथमेटिकली कैसे होता है? मैथमेटिकली एक्सप्रेस होता है चेंज इन वाई अपॉन चेंज इन एक्स के तौर पे. उसका मतलब ये होता है कि कितना एक्स लेने के लिए आप वाई का बलिदान दे रहे हो, राइट? नया एक्स लेने के लिए कितना वाई का बलिदान देने के लिए दे रहे हो. समझ में आ रहा है करिश्मा? यस सर. नाउ रिमेंबर बेटा वन थिंग, रिमेंबर एवरीवन, आई मीन, राइट, कि इकोनॉमिक्स कैन बी एक्सप्रेस इन ऑलवेज थ्री वेज. इकोनॉमिक्स तीन तरीके से एक्सप्रेस होता है, जो मैंने पहले लेक्चर में भी बताया था, पर काफी लोगों का मिस हो गया, मे बी उन्होंने ध्यान नहीं दिया, और काफी लोग नए आए तो मैं बता दूं वापस. इकोनॉमिक्स कैन बी एक्सप्रेस इन थ्री वेज. नंबर वन,
इट कैन बी एक्सप्रेस थियोरेटिकली, यानी आप उसको थियोरी से एक्सप्रेस कर सकते हो, यानी आप लिख के एक्सप्रेस कर सकते हो. पॉइंट नंबर टू, आप उसको मैथमेटिक्स से एक्सप्रेस कर सकते हो. नाउ ये जो मैंने शेड्यूल बनाया है वो मैथमेटिक्स वे है एक्सप्रेस करने का मेरा, राइट, कि मैं कुछ मैथ्स कर रहा हूँ उसके अंदर, राइट. एंड नंबर थ्री, कि मैं उस पर चार्ट और ग्राफ ड्रॉ कर भी एक्सप्रेस कर सकता हूँ, राइट. सो इकोनॉमिक्स, एनी थियोरी ऑफ इकोनॉमिक्स कैन बी एक्सप्रेस इन थ्री वेज. नंबर वन इज थियोरेटिकली, दैट मीन्स आई कैन राइट इट डाउन. नंबर टू मैथमेटिकली, उसका कोई इक्वेशन ड्रॉ करके लग सकता हूँ. एंड नंबर थ्री ग्राफिकली. रिमेंबर, आप इकोनॉमिक्स में तीनों तीन वे में एक्सप्रेस करने की कोशिश करोगे और तीनों तीन वे को समझोगे अच्छे से. मैंने इकोनॉमिक का पीपीसी का कर्व आपको मैंने थियोरेटिकली समझा दिया पहले, बाद में मैंने स्केड्यूल समझाया आपको, और स्केड्यूल से हमने ग्राफ को डिराइव किया, तो ग्राफिकली भी समझाया. राइट, होप यू अंडरस्टैंड. एनी डाउट्स इन हियर अगेन, इफ एनीवन वांट टू आस्क समथिंग, देन ओनली आई कैन गो फर्दर, अदरवाइज देयर इज नो मीनिंग ऑफ गोइंग फर्दर एज सच. Fine, fair enough. Shall I go ahead, or this is enough for today? I'm just asking. If anyone want to say something, they can raise a hand also. Yes, Yagnik says, I can understand the graph clearly. Okay, thank you, Yagnik. Very well, fine. So let me go with the last slide for today, right? Maine hata diya sab kuch. जो मैंने एनोटेशंस किए थे सब हटा दिए, राइट. अभी ये ग्राफ को थोड़ा डिटेल में थियरी वे में समझ लेते हैं, ये ग्राफ को अभी, यानी उसमें से मैंने शेड्यूल ऊपर से हटा दिया है, राइट. ऑल पॉइंट्स ऑफ द कर्व आर अटेनेबल, जो मैंने समझाया आपको कि कर्व के ऊपर जितने भी पॉइंट्स है वो सब अटेनेबल है, राइट. द प्रॉब्लम इज दैट ऑफ चॉइस, वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप कौन सा पॉइंट अटेन करना चाहते हो. ए पे आना चाहते हो, बी पे आना चाहते हो, सी पे आना चाहते हो, डी पे आना चाहते हो, ये पॉइंट्स आपकी चॉइस है. ये हमारा सेंटर प्रॉब्लम है. क्यों चॉइस, यानी क्या इसका मतलब, ये होता है कि आप गुड एक्स कम प्रोड्यूस करना चाहते हो और गुड वाई ज्यादा प्रोड्यूस करना चाहते हो, या आपका, या फिर आप गुड वाई कम प्रोड्यूस करना चाहते हो और गुड एक्स ज्यादा प्रोड्यूस करना चाहते हो, ये आपकी चॉइस है. यानी ये ए बी सी डी ई और पी डैश, ये सभी पॉसिबल पॉइंट्स है, पॉसिबल पॉइंट्स, यानी पॉसिबल प्रोडक्शन हो सकता है उस पे. और ये आपका ऑप्शन है कि आप कोई भी पॉइंट चूज करो. आपको लग रहा है मुझे ए पॉइंट पे रहना है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपको गुड वाई ज्यादा प्रोड्यूस करना है, गुड एक्स कम प्रोड्यूस करना है. अगर आपको ई पॉइंट पे जाना है या डी पॉइंट पे जाना है, उसका मतलब ये होता है कि आप गुड एक्स ज्यादा प्रोड्यूस करना चाहते हो, गुड वाई कम प्रोड्यूस करना चाहते हो, राइट. एवरीथिंग इज अ चॉइस एंड एवरी इकोनॉमिक्स, राइट, इन द इकोनॉमी कैन मेक दिस चॉइसेस, राइट, कि ये अटेनेबल पोजिशन आप कैसे हासिल कर पाओगे. It depends upon tastes and preferences of an individual. Remember, ये choices भी कैसे होती है. मैंने जैसे समझाया था आपको कि जब तक consumer buy नहीं करेगा तब तक होगा नहीं है. तो ये choices आपके taste और preference से बनती है, right? And this is one of the basic problem of economy, that what the people want in the economy, right? लोगों को क्या चाहिए. Any point inside the curve, right? हमने देखा वो भी, such as F. Indicates unemployment. उसका मतलब ये हो रहा है कि resources inefficient utilization हो रहा है, तो हम इसको utilize नहीं कर पा रहे. और any point outside the curve, जैसे हमने ये भी देखा कि point G, right? ताकि point drop कर देता हूँ. Point G, if you look, right, is unattainable. क्यों? क्योंकि ये हमारे पास resources नहीं है, हमारे पास औकात ही नहीं है, हमारे पास ताकत ही नहीं है कि हम उसको बना सके, right? Is unattainable given the scarcity of resources. The resources are very scarce in nature. So an economy always produces a PPC. Economy chahegi ki wo PPC curve pe hi produce kare. Wo nahi chahegi ki wo F pe produce kare. Wo nahi chahe, wo kar hi nahi sakti. G pe to wo kar bhi nahi sakti. Right? Anyhow. So definitely PPC, yani ki jo A, B, C, D aur E point hai aur P dash ke point hai. Right? Wo hi attainable hai. Aise samajh lo. Uske upar koi attainable nahi hai. Right? Clear ho raha hai ye. Hopefully. सब कोई, राइट. आई एम नॉट गोइंग फर्दर फॉर टुडे. आई वांट यू टू रिवाइज दिस, राइट, एंड जस्ट लुक आफ्टर इट. ओके ओके याग्निक, आई ओके यू कैंट अंडरस्टैंड द ग्राफ क्लियरली. ओके याग्निक, व्हाट्स द प्रॉब्लम? कैन यू अनम्यूट योर माइक बेटा एंड टेल मी व्हाट्स द प्रॉब्लम यू आर फेसिंग, याग्निक.
Sir, I can't understand the production possibility only. Production possibility says that how much an economy can produce if only two goods are given. Right. समझ में आ रहा है. और टेक्नोलॉजी और रिसोर्सेज लिमिटेड है तो आप कैसे प्रोड्यूस करोगे. याग्निक थिंक लाइक यू कीप योर माइक अनम्यूट फॉर अ व्हाइल सो इफ यू हैव डाउट यू कैन क्विकली आंसर मी. तो समझ लो, ऐसा समझ लो याग्निक के एक इकोनॉमी, एक आइलैंड इकोनॉमी में आप हो और उसमें सिर्फ दो ही गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, एक्स एंड वाई. राइट. तो ये एक्स एंड वाई अगर प्रोड्यूस हो रहे हैं तो आप उसको कैसे प्रोड्यूस कर सकते हो अच्छे से और कितना प्रोड्यूस कर सकते हो, यानी आपकी पॉसिबिलिटी क्या है याग्निक, यही हम जानना चाहते हैं. हम यहाँ पे अजम्पशन करके बैठे हैं पर एक्चुअली मुझे भी पता है अजम्पशन रियल लाइफ में वर्क नहीं करते, पर ये हम थियरी समझने की कोशिश कर रहे हैं कि पीपीसी एक्चुअली क्या है, प्रोड्यूस पॉसिबिलिटी कर्व क्या बताने की कोशिश कर रहा है. याग्निक टेल मी यू अंडरस्टैंड दिस? यस. ओके सो व्हाट यू डोंट अंडरस्टैंड नाउ? सर क्लियर नाउ. यू क्लियर? फाइन, थैंक यू याग्निक. Yes. Okay. Tishan says, explain the state of technology in an economy is given an unchanged in assumptions. बेटा यहाँ पे ये माना जा रहा है, ये assumptions है, और assumptions का मतलब होता है Tishan कि we are not going to change any technology. We are not going to change any resources. Resources are given and because we talk about the same time period, we don't talk about a different time period, Tishan, right? And that is what important कि ये जो ग्राफ डिराइव हो रहा है, क्योंकि अगर समझ लो टीशान कि अगर टेक्नोलॉजी चेंज हो जाती तो क्या होता, राइट. सो लेट मी गो बैक टू द ग्राफ फॉर अ व्हाइल एंड लेट मी आंसर योर क्वेश्चंस इन अ डिफरेंट मैनर, राइट. सो लेट मी गो एंड लेट मी शो यू टीशान. ओके ओके लुक एट दिस टीशान. Now suppose technology change हो जाती, ये हमारा graph है, panel A में देखो ध्यान से, right? So अगर technology change हो जाती तो what will happen, right? तो मैं बोलता कि उतने ही resources से आप कुछ ज्यादा कुछ बना सकते हैं. Example देता हूँ कि 18th century में हमारे पास machines नहीं थी, या 17th century में हमारे पास machines नहीं थी और machines के बिना सब काम करते थे, right? 18th century में machines आना चालू हुआ तो definitely पहले क्या होता था, human labor से काम होता था. For example कि उनको लेट्स से सोप बनाना, साबुन बनाना है तो दिन में कितने साबुन बन पाते थे, तो 500-700. अगर आप आज आप देखो तो दिन में कितने साबुन बन रहा है, 5-7 लाख साबुन बन सकते हैं दिन में. क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स मशीन आ गई है, राइट. तो टेक्नोलॉजी आने से क्या हो जाएगा, गुड्स एंड प्रोडक्शन का पॉसिबिलिटी कब शिफ्ट हो जाएगा ईशान, राइट. इट कैन गो फर्दर. और अगर टेक्नोलॉजी चेंज होती जाएगी तो हम कभी भी डिटरमाइन नहीं कर पाएगा कि पीपीसी कैसा है, राइट. तो इसीलिए हमने ये मान के चले हैं तिशांत, राइट. ये समझना है कि टेक्नोलॉजी चेंज अनचेंज है और गिवन है. अगर उसको चेंज करते रहेंगे तो हम पीपीसी को समझ नहीं पाएंगे. तो हमको सिर्फ समझने के लिए हमने ये अज्यूम किया है, अजम्पशन किए हैं तिशांत कि टेक्नोलॉजी इन द इकोनॉमी, टेक्नोलॉजी एंड रिसोर्सेज आर अनचेंज एंड रिमेन कॉन्स्टेंट, दे आर नॉट गोइंग टू चेंज एट अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम. एंड डेफिनेटली इन नेक्स्ट टाइम पीरियड दे मे चेंज, बट दिस इज नॉट अवर अजम्पशन, दिस इज नॉट अवर थियरी. अवर थियरी सेज that we assume that it remains unchanged. Tishan, hope you understand. Right? If you understand, you can say yes in the chat box. Yes. Anything else? Any doubts? Okay. Thanks, Tishan. Yes. Anyone wants to say? If you want to speak also, you can just raise your hand. That's it. Okay, fine. So hopefully you like my lecture for today. Right, and we have understood the PPC in detail today. Definitely the PPC is, this is one part of the PPC. There are many more parts are going to come, right? So if you can like, you can give me a thumbs up so I can understand, okay, fine, everyone has understood the concept today, right? Go through and review and revise it, make a books out of it. All the concepts are very important for you, beta, right? Take care, stay home, stay safe, have a great day, right? I'm signing off. Thank you so much.